सभी को राधे राधे। आज हम आपको दर्शन कराएंगे विश्राम घाट के निकट सतगढ़ा गली में श्री भैरव भगवान के विग्रह के दर्शन, जो कि काफी प्राचीन है। तो आप ओम श्री भैरवाय नमः लिखते हुए भगवान के दर्शन कीजिए और हमारे पेज को फॉलो जरूर कीजिए। आइए करते हैं दर्शन। मथुरापुरी के कंसखार स्थित सतगढ़ा गली, जिसे हम भैरवनाथ वाली गली भी कहते हैं, उसमें प्राचीन भैरवनाथ जी के मंदिर के दर्शन करने के लिए हम और आप आज आए हैं। जैसा कि ये मथुरा बड़ा ही सिद्ध स्थल रहा है, चाहे वह शक्ति की उपासनाएं हों, वैष्णव उपासनाएं हों, शैव उपासनाएं हों, उन्हीं उपासनाओं के अंतर्गत यहाँ काल भैरव जी के दर्शन हैं। और सर्वप्रथम यहाँ पर भगवती देवी चतुर्भुजी स्वरूप में यहाँ पे विराजमान हैं। कितना सुंदर विग्रह है माँ भगवती का, जिन्हें हम और आप नमन करते हैं। सिंह पर सवार भगवती, इसके दर्शन शिवालय, और हम आते हैं ठाकुर भैरवनाथ जी के दर्शन के लिए। बड़ा ही प्राचीन स्थान है यह, और यहाँ पे भैरवनाथ जी बटुक भैरव के रूप में विराजमान हैं। यह प्राचीन सिद्ध स्थली रही है, जिसे सरवर सुल्तान की गद्दी के नाम से भी जाना जाता है। श्री बटुक भैरव जी की श्याम वर्णी सौम्य बाल स्वरूप की ओजस्विनी प्रतिमा की स्थापना के विषय में बताया जाता है कि 1835 में मंदिर के निर्माण के समय की गई थी। आशुतोष स्वरूप श्री बटुक भैरव के रूप में यहाँ विराजमान है। जगत जननी माँ दुर्गा, देवादिदेव भोलेनाथ, बजरंगबली और श्री लाला वाले महाराज जी, राधा चरणदास जी महाराज, शरणानंद जी, ऐसे यहाँ पर सभी के सभी चित्र विराजमान हैं। ये बटुक भैरव जी का मंदिर है। इस मंदिर का निर्माण सन 1835 ईस्वी में हुआ है, तभी से ये मूर्ति है। करीबन 200 साल पुराना मंदिर प्रांगण है। दो उत्सव इनके महत्वपूर्ण हैं, एक गंगा दशहरा बटुक भैरव जयंती, द्वितीय जो मार्गशीर्ष मास अष्टमी, कृष्ण पक्ष की अष्टमी में इनका बहुत बड़ा छप्पन भोग होता है। यहाँ पर जो भी इनके दाहिनी तरफ योगिनी जी हैं, जो भैरवनाथ जी की सेविका के रूप में काम करती हैं, और इन्हीं के दाहिने तरफ ये श्वेत भैरव जी हैं। ये भैरवनाथ जी का ही बटुक रूप है। इसके साथ ही ये बाबा सखी सरवर की गद्दियाँ हैं, जो संत कक्ष के नाम से प्रसिद्ध हैं। ये हमारे तटीय स्थान के गुरुजी हैं, जो राधा चरण दास जी हैं। इनसे तो भली बात हम लोग सब परिचित हैं। ये लाला वाले पीर हैं, जो यहाँ के मंदिर के जो मालिक थे, जिन्होंने ये मंदिर बनवाया था। ये उनके कुल देवता हैं। इसके बाद में दूसरी गद्दी
श्री शरणानंद जी महाराज की है। ये नेत्रहीन होने के पश्चात भी इनको सभी वेदों के, पुराणों के व उपनिषद वगैरह सभी ज्ञात थे और कहीं से भी कोई पढ़ाई नहीं हुई थी, फिर भी इन्हें सारे वेद वगैरह सब याद थे। इन्हीं के जस्ट बगल में पुरुषोत्तमानंद जी भी हैं। ये भी बद्रीनाथ ऋषिकेश से 22 किलोमीटर दूर बद्रीनाथ मार्ग पर गंगा तट स्थित वशिष्ठ गुफा में इन्होंने लंबे समय तक तप किया। तप करने के बाद में पारस्परिक प्रेम भावना, मानवता के प्रति करुणा तथा निष्कपट कर्म का संदेश देने वाले महाराज श्री देखते ही सबकी व्यथा समझ जाते थे। इसके पश्चात सन 1993 में इस मंदिर का जीर्णोद्धार हुआ। जीर्णोद्धार होने पर 30 जून 1994 को माँ भगवती अष्टभुजी, ओजस्वी, करुणामयी, गरिमामयी माँ भगवती की स्थापना हुई। माँ भगवती की स्थापना होने के पश्चात 2005 में यहाँ पर शक्ति उत्सव भी हुआ था। शक्ति उत्सव में ये आपका सिंहासन सहारनपुर के कारीगरों द्वारा बनवाया गया था। फिर 95 में शिव जी की स्थापना हुई। श्रावण के महीनों में शिवरात्रि पर और रोजाना भक्त आते हैं, पूजा सेवा करते हैं, सभी अपनी मनोकामना पूर्ण करते हैं।